हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं धर्मेंद्र कुमार जयपुर राजस्थान से स्वागत करता हूं आप सभी का आज की इस यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों मैं आज इटारसी एमपी साई फॉर्चून सोसाइटी में हूं और यहां पर हमारे साथ में संजय भाई है। इनको हमने आज से 2 महीने पहले प्रोडक्ट दिया था ई बायोट्रिम का बायोमैग्नेटिक मैटर्स। तो इनके साथ में इनकी श्रीमती जी भी है। इनको क्या लाभ मिला आज हम इन्हीं से जानते हैं कि इन्होंने किस प्रॉब्लम के लिए प्रोडक्ट लिया था और आज इस प्रोडक्ट से इनको क्या लाभ मिला है। तो सबसे पहले हम संजय जी से बात करते हैं, उसके बाद में मैम से बात करते हैं। तो संजय जी, आप दर्शकों को बताइए कि आपको क्या लाभ मिला इस प्रोडक्ट से। नमस्कार दोस्तों, मैंने ये बायोमैग्नेटिक मेरे फ्रेंड के द्वारा सुना था कि इससे काफ़ी रिलीफ मिलता है। मैं यकीन के साथ बोल सकता हूँ कि मैंने मेरी मिसेस के लिए ये किट ली थी, पर एक्चुअल हुआ क्या कि मेरी मिसेस को तो उससे रिलीफ मिला, बहुत ज़्यादा मिला वो। पर साथ में मेरे को ये बेनिफिट हुआ कि मुझे जो खर्राटे आते थे, मेरे खर्राटे के कारण फैमिली में कोई भी व्यक्ति सो नहीं सकता था। आज वो खर्राटे मेरे टोटल बंद है। बहुत बढ़िया। मैम को क्या रिजल्ट है, मैम से सुनना चाहेंगे। नमस्ते सर, मुझे कमर में बहुत ज़्यादा दर्द रहता था, तो उन्होंने मेरे लिए बायोमैग्नेट की थेरेपी की चादर लेके आए। उस पर सोने से मुझे काफ़ी रिलीफ मिला है। क्या प्रॉब्लम थी आपको? मुझे कमर में और रीढ़ की हड्डी में बहुत ज़्यादा दर्द रहता था। अभी कैसा है दर्द? अभी बहुत काफ़ी आराम है इसमें। कोई दवाई गोली ले रहे हैं? नहीं, पानी पी रही हूँ, बेल्ट बांधती हूँ और उस पर बेड पे सोती हूँ। बहुत बढ़िया। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे साथ में जो है संजय भाई, इनको जो प्रोडक्ट दिया, संजय भाई को खर्राटे में बहुत ज़्यादा तकलीफ थी, पड़ोसियों को भी नहीं सोने देते थे, तो उसमें फ़ायदा मिला है। और मैम को रीढ़ की हड्डी में बहुत ज़्यादा पेन होता था, तो उस पेन में इनको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिला है। तो मैं आप सभी से यही कहना चाहूँगा कि इस तरह के जो वीडियो है इनको आप लोगों तक ज़रूर शेयर किया करें, क्योंकि इससे जो भी इस तरह की किसी भी प्रॉब्लम से परेशान हैं तो वो इस प्रोडक्ट को यूज करके आप इस प्रोडक्ट का लाभ ले सके और वो अपने आप को स्वस्थ बना सके, अपनी फैमिली को स्वस्थ बना सके। दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। और हाँ, वीडियो को लाइक करना ना भूलें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन जरूर ऑन करें। धन्यवाद।